जय श्री राधे कृष्णा। सभी भाइयों को आशा है कि आप सब लोग कुशल मंगल में होंगे सह परिवार। आज हम बात करने वाले हैं घी के संबंध में। सभी प्रकार के घी में गाय का घी सर्वोत्तम माना गया है। घी भारी चिकनाई युक्त मधुर विपाक और शीत दीर्घ होता है। यह बुद्धि, याददाश्त, बल, शुक्र, चमक और स्वर में वृद्धि करने वाला होता है। अच्छा रसायन है यह। एवं देसी घी के प्रयोग से हृदय को ताकत मिलती है। एवं हमारे बड़े बुजुर्गों के लिए घी का सेवन बेहद ही फायदेमंद साबित होता है। आयुर्वेद के अनुसार 10 सालों तक संरक्षित किया गया घी पुराना घी कहलाता है। इसी तरह 100 साल तक रखे गए घी को कुंभघृत घी कहा जाता है और 100 साल से भी ज्यादा वक्त तक रखे हुए घी को महाघृत कहा जाता है। पुराने घी की महक काफी तीव्र होती है। इसके बावजूद यह मिर्गी, बेहोशी, मलेरिया एवं सिर, कान, आंख, यौन से जुड़े रोगों में बेहद ही लाभप्रद होता है। हालांकि भैंस के घी के तुलना में गाय का घी उत्तम, पौष्टिक वाला एवं स्वादिष्ट माना जाता है। जिन लोगों को रात में सोते समय खर्राटे आते एवं किसी भी वजह से नींद कम आती है, शरीर में बेचैनी रहती है, उनके लिए बेहद ही अनमोल औषधि की तरह, रामबाण औषधि की तरह यह गाय का घी काम करेगा। आप शाम को सोने से पहले इसको हल्का गुनगुना करके, जिससे त्वचा हमारी सहले, तब आप नाक में एक एक बूंद डालें और धीरे धीरे सांस लें। ऐसी प्रक्रिया आप लगातार 1 सप्ताह तक कर लीजिए। आपकी नींद कम आने की समस्या एवं रात में नींद में गलत सपने, भयानक सपने, शरीर में बेचैनी की समस्या से अंत हो जाएगा। यह प्रयोग बेहद ही लाभप्रद है। इसका प्रयोग आप जरूर करें एवं अपने परिचित लोगों को भी इसके बारे में बताएं ताकि सब जन निरोगी रहें। जिन लोगों को वात संबंधी समस्याएं, वात रोग से ग्रसित हैं, उनको घी का सेवन नियमित रूप से करना चाहिए, पर अधिक मात्रा में नहीं। पाचन शक्ति कमजोर होने का सीधा मतलब कई तरह की बीमारियों को न्योता देना होता है। अगर आपकी पाचन शक्ति कमजोर है, जो कुछ भी गलत खाने से तुरंत हाजमा बिगड़ जाता है। आयुर्वेद में बताया गया है कि घी का सेवन करने से पाचन शक्ति मजबूत होती है, लेकिन सीमित मात्रा में ही घी का सेवन करें। आप अधिक मात्रा में सेवन करेंगे तब यह नुकसानदायक भी बन सकता है आपके लिए। घी के सेवन से शारीरिक कमजोरी दूर होती है एवं जो लोग बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं या जिम में जाते हैं, वह लोग नियमित घी का सेवन करें। शिशुओं के आहार में शामिल करना चाहिए। घी को मानसिक और शारीरिक विकास दोनों होता है, अतः बच्चों को आप घी का सेवन जरूर कराएं। खांसी होना एक आम समस्या है, लेकिन अगर यह लंबे समय तक चले तब इसका इलाज कराना बेहद जरूरी होता है। खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं। आयुर्वेदिक विशेषज्ञों के अनुसार खांसी होने पर आप घी का सेवन करें जो आपके लिए लाभकारी होगा। तो आप घरेलू उपचार के तौर पर इस देसी घी का प्रयोग कर सकते हैं। सीमित मात्रा में आपके लिए लाभप्रद होगा। एवं रिफाइंड ऑयल का सेवन बिल्कुल ही बंद कर दें। किसी भी तरह से यह हितकर नहीं है। इससे हार्ट की प्रॉब्लम बनती है। हमारे देश में लाखों लोग हार्ट की समस्या से ग्रसित हैं। कई लोग हर साल मारे जाते हैं। अतः आप सरसों का शुद्ध तेल एवं देसी घी का प्रयोग करें जो हमारे जीवन के लिए अत्यंत ही लाभकारी है। वीडियो को आप अन्य लोगों के पास भी
शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा देसी घी के लाभों के बारे में लोगों को पता लगे, सब जन निरोगी रहें। मिलते हैं कुदरत की नई औषधि के साथ, तब तक आप अपना एवं अपने माता पिता परिवार का ख्याल रखें। जय श्री राधे कृष्णा सभी भाइयों को।